फोकस्ड है मीट पे। मीट में जो रेन्यूमरेशन होता है वो 6 महीने 7 महीने बाद होता है, जब एक किड एक एज पे आता है। तो डेली एक्सपेंस करने के बाद इनके पास वर्किंग कैपिटल होता है। मिल्क बिजनेस क्या है, आपको ये डेली हम रिक्रूट करेंगे, डेली में पे करेंगे, तो इनके पास मनी होगा, उसको स्पेंड करेंगे। तो जब ये पैसा वैल्यू चेन में इन्वेस्ट होगा तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, फार्मर इनकम करेगा। तो ये मिल्क का रोल है, क्योंकि फार्मर अभी सिर्फ मीट पे फोकस है। अब फार्मर मीट पे फोकस क्यों है? क्योंकि मिल्क के लिए रेगुलर मार्केट एग्जिस्ट नहीं करता। गोट मिल्क, जितना भी गोट मिल्क है आज के जनरेशन में जो भी प्रोड्यूस होता है सरप्लस, वो सब डेयरीज में जाता है, मिक्स होता है एज काव या बफन है, वो गोट मिल्क के नाम से नहीं जाता। तो हम एज एन एंटरप्रेन्योर या सोशल एंटरप्राइज, इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम इस तरह उसको प्रोडक्ट को ब्रांड करें, ऐसी क्वालिटी दें कि ये कंज्यूमर उसके लिए पे करे। जब वो सरप्लस हम जनरेट करेंगे तभी हम किसान को फायदा दे पाएंगे। तो ये तो हो गया मार्केटिंग एंगल। जब तक मार्केटिंग नहीं होगी तब तक किसान को ये डबलिंग फार्मर इनकम जो आप बात कर रहे हैं, आप सरप्लस वापस कर नहीं पाएंगे। तो प्रोड्यूसर या फार्मर का कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है प्रोडक्शन। वो ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकता है, उसे पता है एनिमल क्या है, थ्योरेटिकली हम जानते हैं, पर निटी ग्रिटीज वो समझते हैं। इसी तरह मार्केट की निटी ग्रिटीज हम समझते हैं। किसान को जब तक ये मार्केट नहीं देंगे उसका रेम्यूनरेशन नहीं बढ़ेगा। पहला फंडा तो ये है। दूसरी बात ये आती है, अब किसान का जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको क्या फायदा होगा। एग्जैक्टली अभी हमारे साथ 6 फार्मर्स जिनके साथ हम पायलट कर रहे हैं, वो बकरी का दूध मिक्स करके 20 से 25 रुपये लीटर में बेच रहे हैं। अभी हम उन्हें 40 रुपये का रेट दे रहे हैं। इट्स नॉट डबल बट अराउंड 1.5 से ऊपर का रेम्यूनरेशन होती है। इस जो वर्किंग कैपिटल उन्हें मिला है, इससे अब वो फर्दर अपने प्रोडक्शन में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर वो चाहें तो और बकरियां ले सकते हैं। जैसे जैसे हमारा मार्केट बढ़ता जाएगा हम और किसानों को इसमें लाते जाएंगे। किसान को भी हम ये चॉइस देना चाहिए। तो हमारा वो चॉइस देने का तरीका इनकम कैपेबिलिटी में, नॉलेज भी हो सकती है, एजुकेशन भी हो सकती है। तो इनकम हमने टारगेट किया है। अब इनकम आएगी लाइवलीहुड से, तो हम लाइवलीहुड टारगेट कर रहे हैं। जैसे आप हेल्थ एजुकेशन भी टारगेट कर सकते हैं। लाइवलीहुड में हम गोट कर रहे हैं क्योंकि मैं गोट ट्रस्ट से जुड़ा हुआ हूँ, उनका गोट पे एक्सपर्टीज है। और मिल्क बिजनेस उसमें हमने इसलिए किया है क्योंकि मिल्क डेली बिजनेस है। अगर आप कोई भी कमोडिटी बिजनेस देखें एग्रीकल्चर का, इसमें आपको ग्रोथ जल्दी नहीं होती क्योंकि ये 6-6 महीने में होता है। लोगों को मोबिलाइज करना, इंगेज करना आसान नहीं है। जब प्रोड्यूस होगा तभी इंगेज होंगे, फिर सब भूल जाएंगे। इसमें एजेंसी नहीं होती। दूध क्या डेली है, ध्यान नहीं दिया दूध खराब हो जाएगा। दूध में ग्रोथ बहुत तेजी से होती है, इसलिए हमने मिल्क बिजनेस यूज किया। दूसरा मिल्क बिजनेस का फायदा ये था कि डेली उसको वर्किंग कैपिटल जनरेट होता है, तो डेली वो मनी इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ बक या लाइव ट्रेडिंग पर देखें तो पैसा उसको डालना पड़ेगा 6 महीने के लिए, फिर एक बार उसको पैसा मिलेगा। और मिल्क में ऐसा नहीं। तो ये वैल्यू चेन में इन्वेस्टमेंट स्टिमुलेट करता है। हम लोग यहाँ से 5 बजे कलेक्शन स्टार्ट करते हैं, तो प्रोक्योरमेंट एजेंट है वो इन पर्सन जाके मिल्किंग करता है। दूध निकाल के उसको हम फिल्टर करके मिल्क कैंस में ले आते हैं स्टेनलेस स्टील में। विदिन 2 आवर्स दूध यहाँ आ जाता है। दूध आने के बाद उसको हम कपड़े से छान के उसको बॉईल करते हैं, पास्चराइज। तो उसको डेजिग्नेटेड टेम्परेचर पे हम आधे घंटे के लिए रखते हैं। बॉयल होने के बाद फिर उसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं 15 मिनट तक। 50 डिग्री 40 डिग्री के अराउंड आ जाता है। फिर उसको आइस बाथ में हम ठंडा करते हैं। आइस बाथ में उसका टेम्परेचर 30 डिग्री हो जाता है। देन उसको हम बॉटल्स में पैक कर देते हैं, ग्लास बॉटल्स। उसको सील करके लखनऊ में हमारा स्टॉक पॉइंट है, वहाँ बॉटल चला है, वहाँ वो बॉटल्स 4 डिग्री पे आ जाती है। तो सेम डे या फिर नेक्स्ट डे हम उसको मार्केट सप्लाई करते हैं और उसका 2 दिन का शेल्फ लाइफ। कंज्यूमर वहाँ से खरीदता है, कंज्यूम करता है और नेक्स्ट डे बॉटल रिटर्न कर देता है। इसमें क्या है कि वेस्टेज जीरो है। वो बॉटल लेके गया, उसने एक सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया, अगले दिन वो दूसरी बॉटल लाया और नया बॉटल लिया। ये सर्कुलेट होता रहता है। गोट मिल्क लिटरेचर में यंग और ओल्ड एज को रिकमेंड करते हैं। रीजन बीइंग इजी टू डाइजेस्ट। हमने ये फील किया कि बच्चों को अगर हम टारगेट करेंगे तो माता पिता, ग्रैंड पेरेंट्स बच्चों के लिए करने के लिए सबसे आगे आते हैं। फिर हमने स्ट्रैटेजी चेंज करी, हमने फिर बच्चों को टारगेट किया और उसमें जो एल्डर्स हैं या एडल्ट्स हैं जो लेना चाहते हैं वो अपने आप आते हैं। अभी हम बच्चों को टारगेट, तो हम एक मॉडल डेवलप करें जिसको हम रेप्लिकेट करेंगे। अभी गोट ट्रस्ट 14 राज्यों में
गैर सरकारी सरकारी एजेंसीज के साथ काम कर रहा है, इनके साथ हम पार्टनर करेंगे और इसी तरह इस मॉडल को रेप्लिकेट करेंगे। गिवन अगर हम यहाँ 50 फार्मर्स टारगेट करें और ऐसे इंडिया में हम 100 लोकेशन पे करें 5,000 फार्मर्स, देन इट मल्टीप्लाई। फार्मर का इशू या उसका प्रॉब्लम कहिए आज की तारीख में कि उसके पास प्रोडक्शन एक्सपर्टीज, उसके पास मार्केटिंग एक्सपर्टीज नहीं है। उनसे एक्सपेक्ट करना कि वो मार्केटिंग भी करें, इट इज़ नॉट पॉसिबल ऑन द बेसिस ऑफ कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। एक ही चीज़ व्यक्ति कर सकते। तो नीड ऑफ द आवर ये है कि ऐसी एंटरप्राइज डेवलप हो जो उसके प्रोड्यूस को एक रिन्यूमरेटिव रेट पे टारगेट मार्केट करे और मैक्सिमम जो बेनिफिट है उसको वो फार्मर को प्रोवाइड करें, गिवन दैट एंटरप्राइज इटसेल्फ इज सस्टेनेबल। ऐसा ना हो कि इतना दे देंगे खुद का खर्चा ना दें। तो नीड ऑफ द आवर इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन, और इसको आजकल एक जो डेफिनेशन दी जा रही है वो सोशल एंटरप्राइज। तो हमारा मॉडल ये है कि हम वैल्यू चेन को डेवलप करते हैं, किसानों से प्रोड्यूस लेते हैं, क्वालिटी प्रोड्यूस कस्टमर को देते हैं और सस्टेनेबली मैक्सिमम कंज्यूमर रुपी को दूसरे को ट्रांसफर। दूध से मान लिया घर का खर्चा चलत है, फायदा है हैं। और लौट के यहाँ बकरा जो है साल भरे में यहाँ अब जैसे 5 हैं, 8,000 में यहाँ बिका सकत हैं, 9,000 में यहाँ बिका सकत हैं, कोनो 1900 है, कोनो 200 है बकरा हैं। तो मान के यहाँ चलो 45-46 हज़ार के बकरा बिका जी हैं। और लौट के यहाँ ये जो दूध के जौन है मान लिया यूँ थोड़ा बड़ा हो जाते हैं। तो फ़ायदा हर चीज़ में यहाँ है। 12 बकरी हैं, 12 बकरी में से 3 बकरी का दूध निकलता है, फ़ायदा होता है। पहले नहीं पता था लेकिन अब जब से जाने लगा तब से फ़ायदा हो रहा है।